السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين ابتعثه بالنور المضيء والبرهان الجلي والمنهج البادي والكتاب الهادي أسرته خير أسرة وشجرته خير شجرة أغصانها معتدلة وثمارها متهدلة مولده بمكة وهجرته بالطائفة على بها ذكره وامتد منها صوته أرسله بحجة كافية ومعزة شافية ودعوة متلافية أظهر به الشرائع المجهولة وقمع به البدع المدخولة وبين به الأحكام المفصولة فمن يبتغي غير الإسلام دينا تتهضم شفرته وتنقسم عروته وتعظم كبرته ويكون معه إلى الحسن الطويل والعذاب الوبيل والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف النبيين وخاتم المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء صلوات صل على محمد جس کا موڈ ہے میری بات کا جشن سننے کا اگر موڈ خراب نہیں ہے تو غریب ہے تاکہ میں جشن کا حاصل ہوں سنانے نہیں آیا تو جشن کو جشن کے مزاج سے سننا اہل علم اہل نظر اہل سخن اہل ادب کا فرما ہے اب مجھے جو پڑھ رہے تھے سونو مونو ان کی طرح ذہن تو میرا ہے نہیں نہ مجھے شاعری آتی ہے نہ سہرائی آتی ہے نہ پنجابی آتی ہے تو بی بی پاک کا جشن تو میں بھی پڑھوں گا مگر قرآن سے اذکار و اوراد میں اسرار ہیں اس آیت کے اذکار و اوراد میں اس آیت کے اسرار موجود ہیں ہر زمین میں یہ آیت لکھی ہوئی ملے گی آیت کا آغاز یہ ہے فرمان الہی ہے کلام الہی ہے بھیجنے والا اللہ ہے لانے والا جبریل ہے بتانے والے محمد ہیں بچانے والے آلے محمد زبان کی کتاب سے لے کے معنی و بیان کی آخری کتاب کو تبدیل کر
مثل عیش ہے، اللہ کی مثل کوئی نہیں ہے، کمال ہو گیا جہاں ذات ایک ہو وہاں مثل، اور جہاں صفات ایک ہو وہاں مثل، اللہ کی مثل تو کوئی بھی نہیں ہے، اللہ جیسا کوئی نہیں ہے، لیکن وہی اللہ سورہ روم میں کہتا ہے وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْعَلَىٰ، میری مثل تو نہیں ہے لیکن کچھ میری مثل ہے۔ ہمارے قبلہ کعبہ تشریف فرمائے مولانا مشتبہ جی والے، یہ فون پہ بات کر رہے ہیں، فون پہ بات کر رہے ہیں تو میں آگے بڑھتا ہوں۔ کمال ہو گیا بھائی، جشن ہے، جشن میں تو سب چلتا ہے، مود خراب تو نہیں ہوا۔ تو مثل میں اور مثل میں فرق پتا چلا، جہاں ذات ایک ہو وہاں مثل، اور جہاں صفات ایک ہو وہاں مثل۔ اللہ کی ذات جیسی کسی کی ذات نہیں، مگر کچھ لوگ ہیں وہ وہی کام کرتے ہیں کے چراغ کو تیرے ملا۔
अहमियत के लिए वहां पर वाले जो मरूम है उनके दर्जा बुलंदी के लिए रामा साहब के तारीफ जान साहब के भी दर्जा बुलंदी के लिए तमाम मोमिनों के लिए मरूम है उन सबके दर्जे बुलंदी के लिए इमाम जमाना फजल तेरा सलावात अल्लाह अलैह सलाम अल्लाह अलैह इस्लाम मौलाना सालही साहब तशरीफ फरमाए अहले इल्म अहले नजर अहले सुफरा का मजमा है। अब मैं आगे सालही से इजाजत लेके इजाजत भी फरमाए खिदमत अबू मुंशी से आपको कुरान भाई आगे शुम जसारत इस के रूम बोले शुम हाथ में सा खुदा शुम रहे सुन खुदा शुम रहे फराग दे तक को भाई कमाल हो बड़े काम पे कहानी नहीं पढ़ा वो खराब हो गया ऐसे सोने हुए रसूला सोने ये जश्न सोने वालों का नहीं है जवान नौजवान आगे आ जाए मैं इनको काम की बातें सुना रहा हूँ कुरान से नशक हो रहा है वो शजरा जमीन के सेंटर में कहाँ है जमीन के सेंटर में भाई कमाल शजरा है तौहीद के शरा को मिसल नहीं है मसल है अल्लाह की मिसल नहीं है मसल है तौहीद के शरा को एक पाकीज़ा शजरे से तेल मिल रहा है कमाल हो गया बड़े पढ़े लिखे लोग और बड़े काम के जुमले मालिक वो शजरा है कौन जिसे जिस पाकीज़ा शजरे से तेरे चराग को तेल मिल रहा है आमदर जोहरी तूने आयत नहीं पढ़ी इन्ना आताइना का हमने तुझे गलत कौसर नहीं अल कौसर मैं बताता हूँ मैंने अभी पिछले दिनों एक मजलिस में कहा था अर रहमान अल्लाह अल कुरान खलक अल इंसान अल्लाह ने इंसान को बनाया नहीं अल इंसान को बनाया अल इंसान को अल कुरान पढ़ाया तो कौसर अता किया नहीं अल कौसर अता किया मैंने पूछा मालिक गॉड परमेश्वर ये अल कौसर है क्या इसलिए कि मुफस्सरीन में इख्तलाफ है कि अल्लाह कहता है कि हमने मोहम्मद को अल अल्लाह
वाले जितने लिखते हैं वो कहते हैं कायनात कौसर है, हमने सुबह चांद दिया, सितारे दिए, पूरी कायनात, और अल्लाह क्या कहता मेरे मोहम्मद हमने ये कायनात तेरे सजदे में बनाई है। कमाल हो गया, सजदे वाली चीज देकर अल्लाह नाज करेगा, फख्र करेगा, सजदे वाली चीज देकर अल्लाह नाज करेगा, फख्र करेगा कि हमने कौसर अता किया। सदका तो सैयद पे हराम है, ये सैयदुल अंबिया है। तो अब भाई कमाल हो गया, कौसर जो भी होगा वो मोहम्मद से बड़ा नहीं होगा, इसलिए कि अल्लाह ने मोहम्मद से बड़ा किसी को बनाया नहीं, और छोटा भी नहीं होगा, इसलिए कि छोटा देखे अल्लाह नाज नहीं करेगा कि हमने कौसर अता किया। कमाल हो गया, वो शजरा है कौन? अगर मूड खराब ना हो तो मैं छोटी सी आयत और पढ़ दूं, छोटी सी आयत, लंगर उसी वक्त मिलेगा जब मैं उतरूंगा। कमाल हो, सूरह इब्राहिम, वो शजरा है कौन? वो शजरा है कौन? सूरह इब्राहिम ज़रा बनता हो, मसलन कलिमा तय्यबा का शजरत तय्यबा असलुहा साबितुन व फरुहा फिस्समा तुती उकुलहा कुल्ला हिनिन। अल्लाह कहता है एक शजरे तय्यबा है, एक शजरे तय्यबा है जिसकी जड़ जमीन में है, शाख आसमान में है, तुती उकुलहा कुल्ला हिनिन, और वो ऐसा शजरा है, ऐसा दरख्त है जिससे हर जमाने जिसकी जड़ जमीन में है और शाख आसमान पे है। मालिक पता कैसे चले कि वो दरख्त है कौन जिसकी जड़ जमीन में शाख आसमान में? काम का जो है पूछ मेरे मोहम्मद से, हमने हाथों को जोड़ा, नबी ने फरमाया अना असलुहा व अलीयुन फरुहा वल अइम्मतु असमारुहा व शियातुन औराकुहा। उस दरख्त की जड़ में हूँ,
शाख अली है, बाकी आइमा उसके फल है, वो शिया होना और आबोहा, और हमारे शिया उस दरख के पत्ते हैं। लिखे लोग हमारे शिया उस दरख के पत्ते हैं। अब वो दरख्त ही क्या जो ये ना जाने कि मेरे पत्ते कितने, बड़े पढ़े लिखे लोग पत्तों को रिस्क कहां से मिलता है? हवा से, पानी से, फिजा से, आसमान से, खटा से, कहां से मिलता है? कहां ना गलत, जड़ से नहीं मिलता। पत्ते को रिस्क मिलता है शाख से। भाई कमाल हो गया, मैंने कोई फलसफा सुना दिया। पत्ते को रिस्क कहां से मिलता है? शाख से। और शाख को रिस्क कहां से मिलता है? जड़ से। और जड़ को कहां से मिलता है? भाई कमाल हो गया, पत्तों को मेरे शाप से, शाप को मेरे जड़ से, जड़ को मेरे मरकज से। अब मुझे माफ करना, अगर कोई नामुराद पत्ता पत्ते बाजी करे और शाप का मन शोर करे, डायरेक्ट जड़ के पास आ जाए। पत्तेबाजी करने की कोशिश की कि शाख का दामन छोड़ा और डायरेक्ट आया जड़ के पास कि हमको जड़ से रिस्क लेंगे, उसका हशर क्या होगा? क्या होगा? अल्लाह ये कहता है कि भाई मेरा तो तरीका ही नहीं है कि मैं शाख के बगैर पत्ते को कुछ दूं। अगर कोई पत्तेबाजी करे और शाख का दामन छोड़े और जड़ से डायरेक्ट लेने की कोशिश करे, तो शाम में माली आएगा और उठा के तंदूर में झल्ला देगा। तो फैसला ये हुआ कि जो शाह का दामन छोड़ेगा सीधा जहन्नम में चलेगा। हरी हर, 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 लोगों के साथ दिल बोला, हरी माला, हरी माला। बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग और बड़े काम के जुमले, वो तो नहीं खराब हुआ। अच्छा ये मुझे बताओ, बच्चों से पूछ रहा हूँ, ये दरख क्या खुद बहुत होता है? उगाते हैं। कैसे उगाते हैं? बीज डाल के। कमाल हो गया, बड़े पढ़े लिखे बच्चे हैं। अच्छा पढ़े लिखे क्यों ना हो, फर्श बाबुल इल्म का है। दरख्त खुद बखुद नहीं उगेगा, उसकी एक असल है, उसका एक मरकज है। आम का दरख्त खुद उगेगा नहीं, गुठली डालेंगे। गुठली कहाँ डालेंगे? अब मैं बच्चों से जशन बच्चों से भी पढ़वा दूँ, कहाँ डालेंगे गुठली? मिट्टी में डालेंगे। फिर क्या निकलेगा?
मुट्ठी से दो हिस्से निकलेंगे, एक आसमान की तरफ एक जमीन की तरफ। जो आसमान की तरफ निकलेगा वो शाख है और जो मुट्ठी से जमीन की तरफ जाएगा वो जड़ है। मैं बहुत बड़ा जुमला कह रहा हूँ, कराची के मोमिनो हाथ खोल देना, सर उठा लेना भाई, मुट्ठी को मिट्टी के हवाले किया, मुट्ठी से दो हिस्से निकले, एक आसमान की तरफ जिसे तुम शाख कहते हो, एक जमीन की तरफ जिसे तुम जड़ कहते हो, और मुट्ठी उसकी असल है। लमा खलक्तुकुमा आयतुल्लाह सैयद मोहम्मद शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी हदीस के साथ एक शराह अरबी में मिन फिक्ह ज़हरा सलामुल्लाह अलैह, उसमें उन्होंने इस रिवायत को नकल किया। मैंने हवाला भी दे दिया ताकि बाद में डिस्कशन ना हो कि कहां से पढ़ी। और भी मेरे पास अभी तो एक ही है, बहुत सारे रखे हैं, लेकिन बात वो हो कि जो किताब से हो, पढ़ते हो और यूट्यूब वाली बात ना हो। नाम याद रखना आयतुल्लाह सैयद मोहम्मद शिराज़ी क़ुद्दस सिर्रहू मिन फिक्ह ज़हरा, तीन चार जिल्दों में है, एक हदीस के साथ शरह है, एक जल्द खुतबा फदक की शरह है, उनकी किताब है चार जिल्दों में, एक हदीस में सबको देखते हैं भाई कमाल हो गया अगर सैयदा बना बना था तो ना नबी बना था ना, बस खत्म हो गई बात। मैंने समेट दिया था मैंने बयान को, कमाल हो गया, बड़े पढ़े लिखे लोग आदम से लेके और मुस्तफा तक और अली से लेके मेहदी तक, से लेके मुस्तफा तक और अली से लेके मेहदी तक जितने आए हैं वो सब दुनिया में हिदायत के लिए आए, इसलिए कि हिदायत जिंदगी से जिंदगी तक होती है, ना पैदाइश से पहले कोई हिदायत ना मरने के बाद कोई हिदायत। कोई नबी क्या आपने देखा कभी पढ़ा कभी सुना कि कोई नबी किसी काफिर की कब्र पे जाके कहे उठो कलमा पढ़ो मुसलमान हो जाओ, कभी देखा? क्यों? इसलिए हिदायत खत्म होगी मरने के बाद। तो हिदायत का पैदाइश से आने से पहले है ना जाने के बाद है, हिदायत है जिंदगी से जिंदगी तक। ये जुमला याद रखना कि सब हिदायत के लिए आए जिंदगी से जिंदगी तक। अब याद रखना जो जुमला मैं पढ़ा हूँ, किताब का नाम बता रहा हूँ, कुतुबुद्दीन रावंदी रहमतुल्लाह अलैह, किताब का नाम है अल खराइज वल जराइद, ये भी अरबी है, और इनकी कब्र जो है मासूमा कुम के हरम में शहन में उभरी हुई कब्र, अकेली कब्र है उभरी हुई मासूमा कुम के हरम में। उलमा तशरीफ फरमा है, उलमा कुम भी है, उलमा नजफ भी है। वो खराब हो गया लंगर उसी वक्त में लेगा जब मैं उतरूंगा। अच्छा भाई कमाल हो गया, कुतुबुद्दीन रावंदी किताब अल खराइज वल जराइद, वो लिखते हैं कि कुछ यहूदी आए मूड ना खराब करना, कुछ यहूदी आए किसके पास आए रसूल के पास, और आके कहने लगे मोहम्मद हमारे घर हमारी बेटी की शादी है, हम चाहते हैं तुम्हारी बेटी शरीक हो। भाई कमाल हो गया, हम मैंने किताब का नाम बता दिया, आलिम का नाम बता दिया, इसके अलावा ही बड़े हवाले मेरे पास। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। क्या कहने लगे वो यहूदी,
यहूदियों का एक ग्रुप आया, वफद आया और कहने लगे मोहम्मद हमारे घर बेटी की शादी है, हम चाहते हैं तुम्हारी बेटी शरीफ को। ये दावत इनविटेशन इसलिए दे रहे हैं कि जब मुसलमानों की रसूल की बेटी आएगी तो गरीब है, मुफलिस है, पहनने के लिए नए लिबास नहीं होंगे, जब मुसलमानों के रसूल की बेटी आएगी तो हम अपनी शादी में उसका मजाक उड़ाएंगे। कमाल हो गया, हम तौहीन करेंगे कि मुसलमानों के रसूल की बेटी है, गरीब है, मुफलिस है, इसलिए दावत दी। इसलिए दावत दी, क्यों दावत दी? या मुसलमानों के रसूल की बेटी का मजाक उड़ाएं, तौहीन करें कि गरीब है, मुफलिस है, पहनने के लिए नया लिबास नहीं है। तो मुझे पता चल गया कि रसूल की बेटी की तौहीन यहूदी ही करता है। रसूल आए हुजरे में, कहा बेटी यहूदी आए हैं, इनविटेशन देके उनकी घर, उनके घर बेटी की शादी हो जाएगी। कहा बाबा मैं जाऊंगी। कहा बेटी लिबास तो है नहीं। कहा बाबा लिबास आएंगे। बस खत्म हो गई बात, मैंने समेट दिया। अब इसके बाद आखिरी जुमला है, इसके बाद मैं मुबारकबाद दूंगा, मुबारकबाद लूंगा, लेकिन घूरना नहीं मुझे। बात मुकम्मल हो रही है। बीबी जैसे ही पहुंची दरवाजे पे, जो तमन्ना लेके आए हैं इस वर्ष में, अल्लाह पापों के सदके उनकी तमन्नाओं को पूरा करे, आवाज़ को बराबर फरमाए। बस आखिरी जुमला है, ख़त्म हो रही है और कमाल हो गया। अब लंगर का बिल्कुल वक्त करीब आ गया है। लंगर जिसके नाम का लंगर है, जिसके नाम की नजर है, नियाज है, वक्त उसका करीब आ रहा है। अब आखिरी मरतबा कह रहा हूँ, सब उठे रहे, हाथ खुले रहे। जैसे ही बीवी पहुंची वो अश खाकर जमीन पे गिर गई।
بس خاتون جنت سلام الله علیها جناب سیدا بدر بلند بلند دستن खत्म हो गई बात। मैं आपका शुक्रगुजार पर पाक परवरदिगार पाक सैयदा के सदक़े से आपकी हवा ये शहीदा को भरा हुआ समेटिए मेरे दामन बयान को। भाई कमाल हो गया, बेबी ने नमाज पढ़ के जिंदा कर दिया, नमाज पढ़ी जिंदा दिया उसको, जिंदा कर दिया। माजून मिन अल्लाह, ऐसे लोगों को कहते हैं माजून मिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से इजाजत याफ्ता लोग। दूसरे काम करने से पहले इजाजत मांगे, इजाजत नहीं मांगते, इनकी तकनीकी इजाजत के साथ है। क्या कहना माजून मिन अल्लाह, एक इस्तलाह है माजून मिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से इजाजत याफ्ता हो, इसी को विलायत तकबीरी कहते हैं। खत्म हो गई बात, मैंने समेट दिया, मैंने हाथ जोड़ लिए, मैंने हाथ जोड़े, मैंने कहा मखदूम कौन है, नूरे शम्स सुहा बिनते खैरुल वरा हसनैन की मादर महबा अली के रूह हवा नबी के घर की सिया, जैसे अली वैसे आप। अली ने ठोकर मार के उठाया, आप भी ठोकर मार के जिंदा करते दुल्हन को, नहीं हम ये जो होली अली ने मुसलमानों में ठोकर मार के उठाया, ये यहूदी है, अगर मैं भी ठोकर मार के अली की तरह मुर्दा जिंदा करूंगी तो जो मुसैरी अली को कहेगा वो यहूदी मुझे कहेगा, मैं नमाज पढ़ के जिंदा करूंगी। तो बीवी ने फैसला कर दिया कि तुम नमाज पढ़ते हो अपनी बंदगी बचाने के लिए, फातिमा नमाज पढ़ती है तो ईद बचाने के लिए। बस मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गों, खत्म हो गई बात। जो जो जाती हुई जवानी पलटाते उसे यूसुफ कहते हैं, जो जाती हुई, मूड खराब हो गया, खत्म हो गई बात, जो जाती हुई जवानी पलटाते उसे यूसुफ कहते हैं, जो जाती हुई जिंदगी पलटाते उसे सैयदा कहते हैं, देखो भाई एक बात कहूँ, मूड न खराब करना, लैसा कमिसल ही शय, अल्लाह की मिसल कोई नहीं है, मिसल कोई नहीं है, लेकिन अल्लाह की मसल है, अल्लाह की साथ जैसे किसी की साथ नहीं। लेकिन कुछ ऐसे लोग वलिल्लाहिल असमाउल हुस्ना वलिल्लाहिल मसलुल आला, अल्लाह की कुछ मसल है, अल्लाह की मसल, मसल का मतलब क्या है, अल्लाह की सिफात के बगैर वो आसमान में भी मशहूर है जमीन में भी मशहूर है, मिसल नहीं है, अल्लाह की मसल है। खत्म हो गई बात, खुदा तुम्हें आबाद रखे, मैंने दामन बयान को समेट दिया। तो ये तौहीद और शिर्क की सरहद याद रखना कि आले मोहम्मद के पास जो कुछ है वो बिलाता है, खुदा का अता दिया हुआ है, और अल्लाह के पास जो कुछ है वो मेरे इस्तेमाल है। यही तौहीद और शिर्क की सरहद है, वहां मुस्तकिल है, किसी ने उसको नहीं दिया, वो लम यज़ल है, वो मलिक है, बादशाह है, वो साहिब इख्तदार है, मुल्क रखता है। लेकिन अगर वो किसी को मुल्क अता कर दे अपने पास से तो क्या उसके खजाने में कमी हो जाएगी, नहीं होगी ना। कुल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तूने मुल्क मन तशा, अल्लाह मालिकुल मुल्क है, इख्तदार वाला है, कंट्रोल वाला है, मतलब जिसे चाहता है अपना मुल्क अता कर देता है। यह तौहीद और शिर्क की सरहद है, वहां बिल इस्तिक्लाल है,
यहाँ बिलता है, मैंने समेट दिया। इज्जत है तो फातिमा के घर में, तहारत है तो फातिमा के घर में। आखिरी जुमले है, आखिरी जुमले, आखिरी जुमले पीछे तक खड़े हुए बैठे हुए एक एक नबी के चाहने वाले को और अली बिन वली उल्लाह कहने वाले को तोहफा लेके जा रहा हूँ। इस जश्न के बाद मुबारकबाद देना, मुबारकबाद देना। इज्जत है तो फातिमा के घर में, तहारत है तो फातिमा के घर में, शजाअत है तो फातिमा के घर में, हिदायत है तो फातिमा के घर में। औसिया फातिमा के, औसियाई फातिमा की, औलिया फातिमा के, औलियाई फातिमा की, अंबिया फातिमा के, अंबियाई फातिमा की, मुर्तजा फातिमा के, मुर्तजाई फातिमा की, मुस्तफा फातिमा के, मुस्तफाई फातिमा की, खुदा फातिमा का, खुदाई फातिमा की। हमें उस्वाए मोहम्मद व आले मोहम्मद पर चलने की तौफीक अता फरमा। जो बीमार हैं बेहक़ बीमार करबला उन्हें शिफाए कामिला अता फरमा। बानियाने जश्न की तौफीकात में इजाफा फरमा। ज़ुहूर इमाम ज़माना में तअज़ीम फरमा। अंता इलाही व सैयदी व मौलाया इग़फिर ला औलियाना व कुफ़ा अन्ना अअदाना वज़ल हुमा नज़ाना व ज़हर कलिमतल हक़ मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।